अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सज्जाद और मैं आज आप दोस्तों के साथ एक बहुत ही खूबसूरत जगह की वीडियो शेयर करूंगा। इस जगह का नाम है केरीकेरी बीच। ये ऑकलैंड से तकरीबन 30 किलोमीटर और यहाँ पे एक वाटरफॉल भी है, वहाँ की वीडियो भी मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगा। और यहाँ एक बहुत ही मशहूर फिल्म पियानो भी बनी थी। खूबसूरत जगह है, तो आइए चलते हैं और आपसे इसकी वीडियो शेयर करते हैं। केरीकेरी और पीहा बीच, जो कि बहुत ही मशहूर बीच है, ये दोनों तकरीबन नज़दीक हैं, लेकिन केरीकेरी का जो रोड है, स्पेशली आफ्टर लेफ़्ट टर्न फ्रॉम मेन पीहा रोड, बहुत ही ख़तरनाक। ये एक स्नैक की तरह लेफ़्ट और राइट कट करते हुए नीचे गई है। सख्त उतराई है और यहाँ बहुत एहतियात से जाना पड़ता है। यहाँ स्पेशली जो यहाँ के जो दोस्त देख रहे हैं उसके लिए कि यहाँ पे बहुत एहतियात से जाना पड़ता है, क्योंकि ये एक सख्त रोड है और सामने से अगर दूसरी गाड़ी आती है तो बहुत एहतियात से क्रॉस करना पड़ता है। तो इस रोड वाली वीडियो को मैंने क्विक फॉरवर्ड किया ताकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना हो जाए। और इस वक्त हम पार्किंग पहुंच गए। ये है केरीकेरी बीच और ये है लाइफ सेविंग टीम। यहाँ पे ये हमेशा होते हैं ताकि कोई लोग जो यहाँ पे स्विमिंग करते हैं कोई इंसिडेंट ना हो, और ये यहाँ पे सेफ्टी के लिए होते हैं लोगों के। जी, तो केरीकेरी का बीच बहुत खूबसूरत है, लेकिन यहाँ का वाटरफॉल उससे ज़्यादा खूबसूरत। और मैं इस वक्त वाटरफॉल की वीडियो आप दोस्तों से शेयर करूँगा। और वाटरफॉल के लिए कार पार्किंग से थोड़ी सी पैदल मेन रोड पे जाना पड़ता है, और मेन रोड पे लेफ़्ट साइड पे एक ट्रैक बनी है जो वाटरफॉल को जाती है। और इस ट्रैक का नाम है लाट्रोबी ट्रैक। यहाँ पे लिखा है कि 5 मिनट्स वॉक जो वाटरफॉल को जाती है इस ट्रैक पे। ये आप देख सकते हैं, टू पोल्स 5 मिनट। ये ट्रैक बहुत ही खूबसूरत है, बिल्कुल एक जंगल की तरह। बहुत सारे दरख्त, पेड़। और वैसे न्यूजीलैंड में सिटी से जैसे ही आप 3-4 किलोमीटर बाहर हो जाते हैं तो इसी तरह के मनाजिर आपको मिलेंगे। बहुत सारे दरख्त, सरसब्ज़ पहाड़, समंदर, ये आप देख सकते हैं। हर जगह पे इसी तरह के दरख्त मिलेंगे पूरे न्यूजीलैंड में। ये ट्रैक पे हम इस वक्त जा रहे हैं। यहाँ पे एक फॉल सा हमने देख लिया। शुरू में हम सोच रहे थे कि ये वाटरफॉल है, बट फिर हमने गेस किया कि ये नहीं है और यहाँ पे कोई दूसरी जगह जो बड़ी वाटरफॉल है ज़रूर मिलेंगे। तो हमने यहाँ पे ट्रैक ढूंढने की कोशिश की और हमें एक दूसरा ट्रैक नज़र आया जिस पे हम आगे बढ़े। आगे हमें ये ब्रिज मिला और यहाँ से आगे जाके हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जो बड़ा वाटरफॉल है वो इसी ट्रैक पे मिलेगी। बहुत ही खूबसूरत। ये पेड़ आप देख सकते हैं, बड़े बड़े दरख्त भी यहाँ पे हैं।
ये आप देख सकते हैं और माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त ये कुदरत के नज़ारे हैं, बहुत ही खूबसूरत। इसकी मैं अभी सब वीडियो यहाँ से आपके साथ शेयर करूँगा और फिर मैं ड्रोन यूज़ करके इसका जो ऊपर का हिस्सा है कि पानी कहाँ से आ रही है वो भी अपने ड्रोन के फुटेज से आपके साथ शेयर करूँगा। पहले इसके नज़दीक जाके इसकी वीडियो बनाते हैं। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत। ये देखिए ये पानी बिल्कुल क्लीन वाटर, ज़बरदस्त। तो ये फैमिली भी है आज मेरे साथ, वो भी बहुत एंजॉय कर रहे हैं इस खूबसूरत नज़ारों को। बहुत ही खूबसूरत जगह। ये कुछ और टूरिस्ट। तो अब मैं ड्रोन से मज़ीद वीडियो आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगा कि ऊपर पानी कहाँ से आ रही है। तो ऊपर का जो हिस्सा है इस वाटरफॉल का, इसको भी एंजॉय करेंगे। जी दोस्तों, तो ये वीडियो अब ड्रोन से ली गई है और अब देखते हैं कि ये पानी कितनी ऊंचाई से आ रही है। इस वाटरफॉल का अब ऊपर का हिस्सा भी हम ड्रोन के ज़रिए देखेंगे। कितनी खूबसूरत जगह है ये, और मेरे ख्याल में यहाँ के परिंदे भी बहुत खुश होंगे क्योंकि इनके पास पानी भी नज़दीक है और घने दरख्त भी। तो अब इस वाटरफॉल का हम मज़ीद ऊपर का जो हिस्सा है वो भी अब देख सकते हैं। इसकी कोशिश करेंगे कि मज़ीद ऊपर से देखा जाए। ये आप देख सकते हैं ये पानी
कितनी दूर से आ रही हैं। ये निज़ाम कुदरत देखिए, इतनी ज़्यादा पानी इतनी बड़ी मकदार में, और वो भी पहाड़ों के ऊपर, ज़मीन में नहीं बल्कि पहाड़ों के ऊपर इतनी ज़्यादा पानी मुसलसल 24 घंटे, और वो भी सालों साल। कुदरत का निज़ाम देखे हैरान हो जाता है बंदा। और यहाँ पे वो मंतक भी नहीं है कि ज़्यादा बारिश होती है तो ज़्यादा पानी आता है, और कम बारिश होती है तो कम पानी आता है। ये सालों साल इसी तरह ही चलता है। ये आप नज़दीक से देख सकते हैं। जी दोस्तों, तो ये थी आज की वीडियो, और मज़ीद वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।